तो दोस्तों दिवाली के लिए मैंने इस लाइट को खरीदा था, लेकिन गाइस देख सकते हैं लाइट जल तो रहा है लेकिन गाइस घूम नहीं रहा। तो चलिए गाइस इसको ठीक करते हैं फटाफट से। तो गाइस इसमें खोलने के बाद पता चलता है कि गाइस बेयरिंग से मोटर जो है अलग हो गया है। तो चलिए गाइस उसको सेट करते हैं। तो फाइनली हमारा बेयरिंग लग के सेट हो गया, लेकिन गाइस आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो गाइस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो चलिए गाइस इसको लगाकर पूरी कंप्लीट करके उसको देखते हैं क्या होता है उसका फाइनल रिजल्ट। तो गाइस हमारा फाइनली इसको लग के कंप्लीट हो गया है। तो चलिए गाइस जला के देखते हैं और ठीक हुआ है कि नहीं, घूम भी रहा है। वीडियो को लाइक कर दीजिए।